वीडियो बना रहे थे क्या इतनी वीडियो है। हाँ बहुत वीडियो है आगे। वही है तब तक की। नहीं सको। नहीं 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 आटा के नीचे में नो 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 चश्मा पहनोगी? सिर में नहीं पहनते, आँख में पहनो। नहीं हम तो निकल रहे हैं पहले। हम लोग आ गए हैं ओखला बर्ड सेंचुरी। अच्छा देसी मशरूम, वाइल्ड मशरूम। परवीनी यहाँ है मेरे गोदी में। कौन सा बर्ड? उनको क्यों नहीं दिख रही? अच्छा इधर ही कहीं छुपी हुई है जो आपको नहीं दिखेगी। नदी पूरा, नदी में पानी ही नहीं है क्योंकि मानसून है, फिर भी पानी नहीं है। क्या मस्त दिख रहा है ना। हाँ अच्छा इसको कैसे बाल में लगाएं? थक गई, गोदी ले लीजिए। रास्ता बहुत लंबा है, इतना लंबा तो मैं नहीं चल पाऊंगी। बात करके क्या
यहाँ पानी नहीं है और उधर है सिटी। वो नोएडा होगा ना पूरा? नोएडा है कि दिल्ली उस साइड? हाँ वो गाजियाबाद है। गाजियाबाद। जिला। ये अलग फूल का कलर है, ऐसा तो ये सिर्फ येलो वाला देखे थे। ये तो कैसा है ना मम्मी, ऐसा देखे नहीं थे ना। हाँ, इसका बहुत से वेराइटी है हर चीज़ का। कहाँ को है क्या? कैमरा में तो दिखेगी नहीं, छुपी हुई होगी। ये कोई दिख रही है। आराम से पी लो, आराम से। गर्मी लग गया ना विनी? गर्मी लग गया था। विनी के स्टेप से चल रहे थे ना, धीरे धीरे। दूर आ गए हैं। जब से हम लोग निकले थे धूप छाँव का मौसम हो रहा था, बट अभी बहुत ही अच्छा यूनिफॉर्म बादल आ गया है और बादलों के साथ हम लोग आराम कर रहे हैं। मिनी को थोड़ा भूख लगाया था तो वो बिस्किट्स खा रही है। कोई नहीं, वो वाली बिस्किट नहीं खाएंगे। अरे बैठ जाओ बैठ जाओ। ठीक है, और सामने में सूखी हुई नदी देख रहे हैं हम लोग। थैंक यू। पता नहीं ऐसा कहीं होबे नहीं किया। पापा बोल रहे थे, बोलते कहाँ कहाँ नहीं। बहुत देर हम लोग आराम कर लिए और वापस जा रहे हैं। हम लोग कहाँ जाने वाले हैं? आंध्रा भवन। आंध्रा भवन में आंध्रा खाना खाने। विनी मजा आया? प्रिया कैसे बोल रही थी वहाँ पे? इतना धीरे बोलोगे तो पता ही नहीं। जी जी। जी कैसे बोली थी चिड़िया? जी।